सो हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग गाइस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज का वीडियो जो है बहुत ही स्पेशल होने वाला है गाइस, बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो वीडियो जरूर एंड तक देखिए गाइस, बिल्कुल स्किप ना कीजिए गाइस। इसमें आपका प्रॉफिट है गाइस, बेनिफिट भी है, प्रॉफिट भी है, सब कुछ है गाइस आपका। तो गाइस आज का वीडियो होने वाला हमारा लैपटॉप के ऊपर। हाँ जी गाइस, क्या सुना आपके, बिल्कुल गाइस सही सुना भाई, चौंको मत। लैपटॉप के ऊपर होने वाला, लैपटॉप रिपेयर करना सिखाएंगे गाइस। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा गाइस। जिन भाइयों ने वीडियो को लाइक नहीं करा वो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो बिल्कुल करना ही मत भूलिएगा गाइस। अगर आपको कुछ नॉलेज लेनी है मेरे से या फिर कुछ सीखना है गाइस और वीडियो में बने रहेंगे तो गाइस आप बगैर सीखे और बगैर नॉलेज लिए बिल्कुल नहीं जाएंगे गाइस, ये मैं गारंटी से कह सकता हूँ गाइस। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक देखें। लैपटॉप की फुल रिपेयरिंग सिखाई जाएगी गाइस बिल्कुल, और एलईडी का कोर्स भी सिखाया जाएगा गाइस। तो वीडियो को जरूर देखें और वीडियो पाने के लिए टाइम से तो गाइस सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा, नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। तो गाइस आज का हम वीडियो बगैर देरी के शुरू करते हैं। ये देखो हमारा लैपटॉप जो है डेड पोजीशन में है अभी, देखो ऑन होएगा अभी, देखो ऐसे। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। देखिए लैपटॉप रिपेयर हो रहा है, सीखिए कुछ। बिल्कुल लाइव चल रहा है।
इंटेल कंपनी का लैपटॉप है। भैया वो काम मासे हो दिखाए विदेश की लाश तड़ाकू तो गाइस इसको अब हम चेक करते हैं चालू हुआ है कि नहीं हुआ है। देखते हैं मेहनत रंग लाई।
गाइस देखिए हमारी मेहनत रंग ला चुकी है गाइस। ये जो है हमारा चालू हो चुका है। गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी टेक्निकल चीज़ सीखने के लिए सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए। ये देखो चालू हो रहा है।